नमस्कार साथियों, जैसा कि अल्ट्रा प्रो लिंक के बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था और उसमें वीडियो की लंबाई को देखते हुए ज़्यादा समय आपका खर्च ना हो, इसको देखते हुए मैंने इसका दूसरा भाग बनाया है। तो इसके बारे में कुछ रह गया था बताने के लिए, तो उसी चीज़ को मैं आज आपके सामने में फिर एक रूप में लेके आया हूँ और कुछ नया बातें भी आपसे शेयर करूँगा। तो जैसा कि मैंने अपने पीछे में दिखा रहा हूँ वो मशीन आपको अल्ट्रा प्रो लिंक, ये मिक्सर मशीन एक छोटा सा, देखिए मेरे हाथ का साइज और उससे भी छोटा है ये मशीन। तो मैंने इस केबल के बारे में आपको बताया नहीं था उस वीडियो में, और मैंने कहा था कि इस ऑक्स के बारे में आपको मैं अगले वीडियो में अपने बताऊंगा। तो ये अल्ट्रा प्रो लिंक के साथ में ये एक कनेक्टिविटी वायर मिलता है जो 3.5 mm जैक का होता है दोनों तरफ में। इसको आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने लैपटॉप पे या अपने मोबाइल पे, क्योंकि इसको इस्तेमाल करके आप अगर गाते हैं तो आपका बैटरी पावर सेव जो है वो बहुत लंबा समय तक जाएगा। आप इसके साथ में बहुत देर तक प्रैक्टिस कर सकते हैं, गा सकते हैं, और अगर लैपटॉप में लगाते हैं तब तो साउंड का इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा बेहतर आता है और मोबाइल से भी बेहतर आएगा साउंड वॉल्यूम। और ब्लूटूथ से कनेक्टिविटी करने से आपका बैटरी मोबाइल का भी और इसका भी खर्च होता है। तो जैसे कि आप इसको मोबाइल से अटैच कर सकते हैं, अभी मैं अपने लैपटॉप से अटैच करके आपको दिखा रहा हूँ इसका साउंड वॉल्यूम कैसा आता है, फिर मोबाइल में भी आपको दिखा दूँगा। तो लैपटॉप में मैं इसे कनेक्ट करने जा रहा हूँ। तो ये मैंने इसे कनेक्ट किया और ये लाइन इन में इसे लगा दिया। देखिए ये अपने आप ले लिया साउंड सिस्टम। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये मेरा होम थिएटर एक पुराना सा था, जिसके लिए ही मैंने इसे मंगवाया था अल्ट्रा प्रो लिंक को। तो इसमें देखिए लैपटॉप में कैसे साउंड आता है, आपको टेस्ट करके बताता हूँ। हेलो। तो देखिए मैंने इसमें एक YouTube का कराओके लिंक निकाला है। इसको मैं अपने टीवी के साथ में अटैच इसलिए किया क्योंकि मेरा लैपटॉप जो है वो थोड़ा फ्लिकर कर रहा है। कैसे साउंड आ रहा है लैपटॉप में, बहुत ही बेहतर साउंड। अजनबी तू भी कभी आवाज दे कहीं से, अजनबी तू भी कभी आवाज दे कहीं से। मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, तू कहीं टुकड़ों में जी रही अजनबी तू भी कभी आवाज दे कहीं से, अजनबी तू भी कभी आवाज दे कहीं से। आपको इससे तो अंदाजा हो ही गया होगा किस तरह से साउंड आ रहा है। लैपटॉप में अटैच करने से बहुत ही बेहतरीन साउंड आता है। आप इसे लैपटॉप से भी यूज कर सकते हैं, जैसा कि आप देख ही रहे होंगे। ये इसका म्यूजिक सिस्टम के साथ कितना सुंदर बेहतरीन आवाज़ आ रहा है।
यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, तो कहीं टुकड़ों में जी रही है अजनबी, तू भी कभी आवाज दे कहीं से। खैर गाना बजाना तो और भी होता रहेगा और मैं इसे यहीं पे रोकता हूँ। तो जैसा कि आपने अभी सुना, ये गाना कितना बेहतरीन म्यूजिक के साथ में आपको सुनाई दे रहा होगा। तो इसी तरह से आप अपने बैटरी को सेव कर सकते हैं। मोबाइल के साथ में भी आप अगर गाते हैं इसको, तो जैसे कि मैं इसको आपको मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो ये अब मैं मोबाइल के साथ कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। आप इससे अपना पावर मोड बचा सकते हैं, बैटरी पावर मोड दोनों का, मोबाइल का और ये देखिए मोबाइल के साथ में मैंने इसे अटैच कर दिया है और वही गाना आपको फिर से प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए मोबाइल में साउंड कैसा आता है, थोड़ा सा फर्क है लैपटॉप से। तू तो नहीं है लेकिन तेरी मुस्कुराहट है, चेहरा कहीं नहीं है पर तेरी आहटें हैं। तू है कहाँ कहाँ है, तेरा निशा कहाँ है, मेरा जहाँ कहाँ है। मैं अधूरा तू अधूरी जी रही है अजनबी, तू भी कभी आवाज दे कहीं से। तो आपने देखा कि मोबाइल के साथ में और लैपटॉप के साथ में, दोनों के साथ में आप इसको अटैच करके आप गा सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत आवाज़ लैपटॉप के साथ आती है, मोबाइल में उससे थोड़ा सा कम है पर फिर भी चलेगा। आप दोनों में जैसे भी कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो आप प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए और हो सके तो एक बार अगर गाने के शौकीन हैं तो इसे यूज करके देखिए। मैं इस कंपनी का कोई प्रचार नहीं कर रहा हूँ, बस एक सस्ता में अच्छा चीज़ है बोल करके आपको बस बता रहा हूँ। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। आगे की और ऐसे ही नए जानकारी के साथ आपके सामने आता रहूँगा। मैं जेके मिश्रा इसी के साथ यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।